फेमस है भाई। ये जो है यहाँ पे बाहुबली की शूटिंग हुई थी और ये इसी वजह से यहाँ फेमस है। ये केरला में अंगामली में ये जगह है। आप थोड़ा इधर दिखाइए। यहाँ पे बाहुबली की शूटिंग हुई थी। ये अंगामली केरला के अंदर है और ये बहुत ही प्यारा नज़ारा है। मैं यहाँ तीसरी मरतबा आया हूँ और यहाँ की भीड़ दिखाइए भीड़, ठीक है। और यहाँ पे लोग नहाते हैं और बारिश में क्या देता है, खाली जगह है, बारिश में जाता है ना।